तो हमारे डिफरेंट डिफरेंट एजुकेटर्स हैं, हम कंफ्यूज नहीं करते कि नेल्स कौन कर सकता है और स्पा और सैलों में कौन कर सकता है। तो हालांकि दोनों सक्षम है दोनों काम करने के लिए। Now she's already sprayed the sanitizer onto the nail and she's now prepping the nail for the sculpting. Now as you are already familiar, prepping the nail includes cuticle pushing and cleaning up the entire area. Now she's used a buffer to buff the nail down to take off the natural shine, filing the nail down to the desired shape. Okay, till now in the demonstration, you all have seen around that people put acrylic material nails to make it long. I will be using a foam. Okay, with this we will be sculpting the nail. So I'll take all the dust off. And the nail is prepared. The right technique needs to be applied when putting in a form. If you do it wrong, if it's not attached correctly, you will have the product leaking onto your nail and that will cause more problems. So having the right technique taught to you is very important. Sahi technique se lagana bahut zaruri hai. Nahi to product leak karke aapke cuticles mein ja sakta hai aur cuticle mein jaane ke baad mein aapke nakhun ko nuksan ho sakta hai. तो सबसे पहले बहुत जरूरी है कि जो नेल फॉर्म है उसको ठीक से लिखा लगाया जाए। As you can see, she's applied the foam. It's firm. The edges are completely covered up. Now she's applying a primer pen. सबसे पहले प्राइमर पेन लगाया जाता है। प्राइमर पेन बेसिकली जो आपका नेल बेड होता है उसको साफ करने के लिए लगता है। थोड़ा सा एसिडिक होता है ये, ताकि बेस कुछ भी हो उसका क्लीन हो जाए और क्लीन होने के बाद में हम लोग स्कल्पिंग ठीक से कर सकते हैं। इट रिस्टोर्स द पीएच बैलेंस ऑनटू द नेल। और नेल्स को पीएच बैलेंस में किया जाता है। अगर आपको केमिकल तरीके से समझाया जाए तो पानी का जो पीएच होता है वो 7 होता है, 7 होता है। तो ये जो पीएच है समथिंग बिटवीन 7.5 से 7 के बीच में ले जाते हैं, तो बेसिक नहीं हो सकता और न्यूट्रल नहीं हो सकता। आई हैव मेड अ बेस जेल नाउ एंड दिस विल बी क्योर्ड फॉर 2 minutes. Okay, now curing, we got many people in our counter saying that ye light dry nahi karta hai. Okay, aapka gel kabhi bhi isme dry nahi hota hai. Gel mein stickiness hoti hai. Okay, is light ka kaam hai aapka gel tight karna nails ke saath. Ye bind karta hai nails ko. Okay, so this will just get hard in the light. It will not dry it. जब ये निकालेंगे हमारे पास प्रोडक्ट है, इसको कहते हैं वाइप, नेल वाइप। ओके, तब वो स्टिकीनेस निकलता है, बट जेल आपका जुड़ चुका होता है लाइट में। सो प्लीज अंडरस्टैंड द नीड ऑफ द यूवी लाइट।
The next layer is a builder gel. This is slightly thicker. जो अगला जेल अगला जो लेयर होती है उसको बिल्डर जेल बोलते हैं और थोड़ा सा मोटा होता है पहले से. ये जो काला काला निशान देख रहे हैं आप इसके ऊपर और साथ साथ में एक से लेके सात नंबर लिखा हुआ है, ये बेसिकली डिनोट करता है आपको कितना लंबा नाखून रखना है. सो आप छोटा नाखून रखना चाहते हैं तो आप एक नंबर पे लाके रुक सकते हैं, आपको बड़ा चाहिए तो आप बड़ा लेके जा सकते हैं. It's a guide to even shaping your nail. If you want a square shape, a round shape, a stiletto shape, it can be used as a guide for you to shape the nail in the right way. और ये basically guide भी करती है कि आपको किस तरीके का नाखून चाहिए, square चाहिए, pointed चाहिए, तिरछा चाहिए, जिस तरीके से नाखून चाहिए उस तरीके से आप रख सकते हैं. I am creating a stiletto's kind of shape. Now this shape we used to give demos and for salon, but for salon service you never give this shape. It's very dangerous. Okay, for competitions we do use these shapes. Okay, so only for demo purpose I'm showing the stiletto's, and unless your model wants it for some reason you can give this shape to them. So ye jo shape hai, this is 2 minutes curing. Stiletto shape bolte hain isko. नॉर्मल यूज़ के अंदर स्टिलेटो शेप नहीं बनाई जाती क्योंकि बहुत पॉइंटेड होती है और लेडीज़ लोग जो हैं घर पे शायद काम करना चाहें तो शायद काम नहीं कर पाएंगे. सो नॉर्मली ये नहीं है, लेकिन जो रिक्वायरमेंट है एक रोज़मर्रा की उसमें स्टिलेटोज़ यूज़ नहीं होते, लेकिन कॉम्पिटिशन में यूज़ होते हैं. और कॉम्पिटिशन से मेरे को एक चीज़ और याद आई, अभी पीछे नेल्स का कॉम्पिटिशन हुआ था मुंबई में जो स्टाइल एंड स्पीक ने किया था, और उस कॉम्पिटिशन में 12 अवार्ड्स थे, चार डिफरेंट कैटेगरीज थे और फर्स्ट सेकंड थर्ड के 12 अवार्ड्स थे. और मुझे बहुत खुशी हो रही है आप लोगों से शेयर करने में कि उन 12 में से 3 अवार्ड्स, 2 फर्स्ट पोजीशंस और 1 सेकंड पोजीशन लेयर्ड नेल्स ने ही हासिल करी थी. एंड थैंक्स टू एजुकेटर लाइक शिवानी, हरजीत एंड जैकलीन यंग. सॉरी, हाँ या सो जो ये ट्रेनर्स हैं जैकलीन यंग के बारे में इन्होंने मेरे को बोला कि आपको बताएं जैकलीन यंग क्या हैं. जैकलीन यंग जो हैं वो दुनिया में वर्ल्ड वाइड नंबर 2 स्टार नेल टेक्नीशियन. उन्होंने ज़िंदगी अपनी टेक्नीशियन से शुरू करी और टेक्नीशियन थी, आज के टाइम में वो डायरेक्टर हैं एशिया पैसिफिक की बिज़नेस की, जिसको स्टार नेल्स के लिए तो बिज़नेस डेवलपमेंट डायरेक्टर हैं. और ज़िंदगी उन्होंने नेल टेक्नीशियन से स्टार्ट करी और पता नहीं हज़ारों आज के टाइम में जज कर चुकी हैं कॉम्पिटिशन्स. और हरजीत, कैरन, शिवानी और बाकी कुछ हमारे जो लोग हैं ये ट्रेंड हैं जैकलीन यंग से. सो दे आर ट्रेंड बाय जैकलीन यंग एंड ट्रेंड टू द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स. सो कुछ लोग ने बोला कल कितना कुछ हज़ार डॉलर दिए सीखने के लिए, हमने तो एक रुपया भी नहीं दिया सीखने के लिए, हम सिर्फ स्टार नेल्स को यहाँ पे लेके आए और कोशिश कर रहे हैं कि जो उनकी जो एजुकेशन है वो आप लोगों तक पहुँचाएँ और आप लोगों को नेल्स के बारे में सही डायरेक्शन दे सकें, सही चीज़ बता सकें. अब ये वापस यूवी लाइट में डाला है ताकि जेल को क्योर कर सकें. स्टार नेल का जो ब्रश है, अगर आप ब्रश को ठीक तरीके से रखते हैं, मैं पीछे जैकलीन यंग आई थी यहाँ पे तो मैं उनसे पूछ रहा था मैम ये कितना टाइम जेल ब्रश चल जाता है, तो उन्होंने एक उनका जो ब्रश का सेट है उन्होंने मेरे को बताया, कहती है पिछले 11 साल से मैं यही ब्रश यूज़ कर रही हूँ. तो बहुत ज़रूरी है कि ब्रश को ठीक से रखा जाए क्योंकि ब्रश एक्सपेंसिव होते हैं. ठीक है, अब ब्रश जो है अगर आप उसको ठीक से तरीके से रखेंगे, अच्छे से क्लीन करके रखेंगे तो सारी ज़िंदगी चलेगा ब्रश. नॉर्मली अगर आप देखते हैं चाइनीज़ ब्रश वगैरह यूज़ करते हैं तो जल्दी ख़राब हो जाते हैं. ये ब्रश भी जो है दे आर मेड इन US
और दो तरीके के ब्रशेज होते हैं, एक क्लियोंस्की ब्रश होता है विच इज मेड बाय एन एनिमल हेयर एंड द अदर ब्रशेज विच आर जेल ब्रशेज आर मेड बाय 3M फिलामेंट। 3M एक कंपनी है जो ऑल्सो केमिकल्स की दुनिया में नंबर एक कंपनी है, उसी के फिलामेंट से ये ब्रशेज बनाए जाते हैं। फोकस यहाँ रखिए ना। सो अब ये जेल वाइप लेंगे और जेल वाइप लेके उसको क्लीन करेंगे ताकि जो स्टिकीनेस है उसके ऊपर से वो निकल सके। इन प्रोडक्ट्स की जो खास बात वो ये है कि एक भी प्रोडक्ट ऐसा नहीं है जो यूएस के दरवाजे से बाहर बनता हो। इम्प्लीमेंट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन प्रोडक्ट्स जो आप अपने नाखून पे यूज़ करते हैं। सो ऑल प्रोडक्ट्स आर मेड इन यूएस एंड मेड बाय स्टारनेल इंटरनेशनल। इट इज़ नॉट आउटसोर्स्ड टू एनी अदर कंपनी एनीवेयर अराउंड द वर्ल्ड। सो डब्बियाँ शबियाँ वो बाहर से बनवा लेते हैं, लेकिन जो प्रोडक्ट जो हमारे पास हम जो यूज़ करते हैं, दे आर ऑल मेड इन यूएस। Now I'm wiping the stickiness over here. Okay, the gel has stuck to the nail, but the stickiness has not gone. Okay, now we'll get rid of the foam. क्योंकि अब नेल क्योर हो चुका है, जो जेल है वो क्योर हो चुका है, तो अब आप जो इसका फॉर्म है वो आप निकाल दीजिए। अब देखिए फॉर्म निकल गया और एक जेल से स्कल्पिंग हो गई, अब स्कल्पिंग को शेप दी जाएगी। Okay, how strong is this? If you have the question, the answer is it is much stronger than the extensions that we fix, because this is totally a new nail created. It has much more strength, and after 4 to 5 months, if you do your refillings on time, they will get converted to your natural nail. They will get mixed up with your natural nail. Okay, so people who are nail biters, who have small beds, we sculpt nail on them. So, jo nail biters hain, जिनका नेल बेड छोटा होता है, उनके साथ में एक आर्टिफिशियल नेल लगाने में काफ़ी तकलीफ होती है, क्योंकि निकल जाता है, स्टिक नहीं करता है। तो जब आप स्कल्प्ट करते हैं नेल को उसके ऊपर, तो वो आपके पीछे के नेल के साथ में बड़ा होता है। एक तो जो नेल बाइटर होता है वो नेल चबाना बंद कर देता है, क्योंकि जेल तो चबाएगा नहीं, तो नेल जो है धीरे धीरे उसका लंबा होता है। सो यू आर डूइंग द क्लाइंट अ सर्विस, एक क्लाइंट को सर्विस दे रहे हैं आप कि आप नेल बाइटर से हटा देंगे और साथ साथ में उसका जो नाखून है अपना अच्छा नाखून पीछे से आ जाएगा। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप जब रीफिलिंग है वो रीफिलिंग टाइम पे होनी चाहिए। सो द बेस्ट थिंग अबाउट द नेल बिजनेस इज दैट यू आर जनरेटिंग अ बिजनेस विच इज़ नॉट वन टाइम, विच गेट्स ओवर एंड ओवर अगेन। आप जब एग्जीबिशन में अराउंड जाएंगे तो आप ज़रा प्रोडक्ट्स को देखिए, हमारे प्रोडक्ट्स को देखिए। आप सब जानते हैं लू विटॉन कौन है या शनैल कौन है? नाम सुना है आपने, लू विटॉन, शनैल, हाँ, डिज़ाइनर्स हैं बेसिकली ये। और मैं तो नहीं बोलता हूँ कि स्टारनेल डिज़ाइनर है, लेकिन काफ़ी लोग हमारे प्रोडक्ट्स को कॉपी मारते हैं, तो हमें काफ़ी खुशी होती है, देख के काफ़ी अच्छा लगता है कि हमारे प्रोडक्ट को कॉपी मारा जा रहा है। लेकिन समस्या ये है कि वो बाहर की फ़ोटो वोटो कॉपी मार लेते हैं, लेकिन अंदर का प्रोडक्ट कॉपी नहीं मार पाते हैं। भाई हेलो, एक सवाल ये था कि जिससे सफाई किया वो किससे किया? तो जो सफाई करते हैं नेल्स को जेल वाइप से वाइप करते हैं, वो एक नॉर्मल कपड़ा नहीं होता है या एक रुई नहीं होती है, उसको गौज से यूज़ करते हैं। कारण क्यों है? इसलिए क्योंकि अगर आप रुई से यूज़ करेंगे तो, क्योंकि वो चिपचिपाहट होती है उसके अंदर, तो स्टिक कर जाएगा नेल में, राइट? सो व्हेन यू आर डूइंग इट, व्हेन यू बिल्डिंग द नेल, तो आपको वो चीज़ जो है रेशे उसमें नज़र आएंगे। सो इसलिए बेटर है आप नेल्स किसी से भी खरीदें, जिससे मर्जी काम करें, जिससे मर्जी, जिसका मर्जी इस्तेमाल करें, लेकिन जब वाइप करते हैं तो उसको गाउज से करें, सो दैट जो रेशे हैं वो उसके नेल्स के ऊपर ना चिपके। बेसिकली यू नीड टू यूज अ लिंट फ्री वाइप, डोंट यूज कॉटन, बिकॉज कॉटन विल लीव थ्रेड्स ऑन टू द एक्सटेंशन एंड दैट विल गिव यू अ वेरी बैड फिनिश।
Now what she's starting is the nail art. She's finished sculpting the nail. Now we're starting with a little bit of glitter mixed with gel. अब नेल आर्ट कर रहे हैं और शुरू में एक ग्लिटर यूज कर रहे हैं अब ये जो एम्बेलिशमेंट्स होती हैं ये सीना की एम्बेलिशमेंट्स हैं सीना कूचियो और स्टार नेल are manufactured by the same company jiska naam Star Nail International hai. As you can see, three different colors of glitters have been used. Basically, like a blending technique also you can try out. You can create many designs by trying out something like this. Colors that can be complementing or even contrasting each other can be used. Cure it again for 2 minutes. थोड़ा सा डिजाइन बनाने के बाद में वापस क्योर कर रहे हैं ताकि सॉलिडिफाई हो जाए. ग्लिटर से पहले जेल लगाया उसके बाद ग्लिटर लगा के अभी क्योर करेंगे आफ्टर स्कल्पटिंग बेसिकली व्हाट शी इज डन इज शी पुट अ थिन लेयर ऑफ जेल एंड देन शी इज अटैच्ड द ग्लिटर ऑन टॉप ऑफ इट सो इट स्टिक्स इजीली अनदर टेक्निक दैट यू कैन डू इज इफ यू हैव जेल केप्ट सेपरेटली मिक्स्ड विद ग्लिटर ऑलरेडी यू कैन यूज दैट बट दिस इज एन इजियर मेथड इट्स फास्टर आप सब लोग एक्रेलिक से जानते होंगे कि 3D फ्लावर बन सकता है 3D आर्ट हो सकती है स्टार नेल ने अभी हिंदुस्तान दूसरा देश है जिनमें उन्होंने वीनियर जिसको हम वीनियर बोलते हैं और आप लोग उसको जेल के नाम से जानते हैं जेल पॉलिश के नाम से जानते हैं उसमें 3D से क्रिएट किया है सो नॉर्मल नेल पेंट यू कैन क्रिएट अ 3D अच्छी बात यह है कि आपने वो पेस्ट क्रिएट कर दिया जीरो वेस्टेज होती है उसमें आपने पेस्ट क्रिएट कर दिया आप उसको रेफ्रिजरेटर में रख दीजिए और उसको हफ्ते भर बाद यूज़ कर लीजिए सो देयर इज नो वेस्टेज एट ऑल जीरो वेस्टेज है और दुनिया में आज के टाइम में जेल पॉलिश से 3D एक्सेप्ट फॉर स्टार नेल्स कोई भी नहीं करता है और हिंदुस्तान दूसरी कंट्री है पहली ताइवान थी दूसरी इंडिया थी और तीसरा जो है यूके में जो अभी शो हुआ है उसमें स्टार नेल ने लॉन्च किया है सो प्रोडक्ट लॉन्च किया है हमने डेमोन्स्ट्रेशन की थी पिछले महीने ब्यूटी एंड स्पा के अंदर एग्जीबिशन में और आगे आगे जो है और काफ़ी प्रोडक्ट्स आ रहे हैं स्टार नेल के जो इस मार्केट की पूरी नेल्स की जो मार्केट है उसकी पूरी पिक्चर चेंज कर देंगे सो इट्स द फोर्थ जनरेशन इसको चौथी जनरेशन बोला जाता है तो काफ़ी लोग बोलते हैं हम 8 साल से नेल्स कर रहे हैं तो अभी जो है ये चौथी जनरेशन है नेल्स की जो आपके सामने आ रही है Now she's using another thin layer of gel to cover it. Otherwise, you're going to get a bumpy, very uneven finish if you leave the glitter as is. So we apply a layer of thin gel to cover it up. So क्योंकि अभी cure किया glitter को, तो glitter करने के बाद में जो bumpy साफ plain नहीं होता है, और अगर आप उसको ऊपर file कर देंगे, तो glitter file हो जाएगा. तो इसके लिए एक बहुत पतली gel की layer लगाई जाती है. और उसको उसके बाद में क्योर किया जाएगा तो अभी ये जेल के लगाने के बाद क्योर करेंगे बहुत लोगों का सवाल होता है कि साहब ये आप बताइए LED की वॉटेज क्या है LED लाइट की वॉटेज क्या है कई लोग बोलते हैं कि साहब इसकी 400 वॉट है कई बोलते हैं कोई 26 वॉट है कोई बोलता है 16 वॉट है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ LED की वॉटेज नहीं होती LED की लाइट जो है उसको NM में मेजर किया जाता है नॉर्मल लैम्प्स आपको जो मिलेंगे नॉर्मल लैम्प्स वो 380 NM के रेटिंग के होते हैं
हमारे लैम्प्स जो हैं वो 400 एनएम के होते हैं, और कैसे बनता है इसकी एक पर्टिकुलर चिप होती है जो एक लाइट में लगती है, वही डिटरमिन करती है क्वालिटी ऑफ लाइट। सो यूवी लाइट को तो आप मेजर कर सकते हैं वॉट में। सो एक नॉर्मल एक ट्यूब जो होती है नॉर्मल 9 वॉट्स की होती है, अगर आप चार ट्यूब वाली लेते हैं तो 36 वॉट्स हो जाती है, और अगर एक ट्यूब वाली लेते हैं तो 9 वॉट्स है। तो ये जो है 9 वॉट्स की है, और ऐसे ही एक और वेरिएंट आता है जिसको आप 36 वॉट्स बोलते हैं। कितनी वॉट की लेनी चाहिए? मेरे हिसाब से दोनों वॉटेज ठीक है। 9 वॉट जो होती है, जो ये लाइट है ये सस्ती है, और 36 वॉट्स की थोड़ी एक्सपेंसिव होती है, लेकिन डिपेंड करता है कि अगर मान लीजिए आपके पास में क्लाइंट्स ज़्यादा हैं और आपको जल्दी जल्दी करना है, टाइम जल्दी कम लगाना है, तो 36 वॉट्स की यूज़ कर सकते हैं। काम दोनों करती हैं, लेकिन इसमें ये होता है कि थोड़ा 36 वॉट्स में थोड़ी यूनिफॉर्मिटी आ जाती है। प्रॉब्लम 9 वॉट्स में भी नहीं है और 36 वॉट्स में भी नहीं है, दोनों काम करती हैं। ये नहीं है कि एक प्रोडक्ट अच्छा है और दूसरा प्रोडक्ट खराब है। 9 वॉट का सस्ता होता है और 36 वॉट का थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, इस्तेमाल दोनों कर सकते हैं, लेकिन उसमें क्लाइंट्स थोड़ा जल्दी हो जाएंगे 36 वॉट में। यस सर। हाँ, ये बताना बहुत ज़रूरी है। नॉर्मली क्या होता है कि क्लाइंट आता है, अभी आप क्लाइंट को अगर बता देंगे भाई देखिए थोड़ा गर्म लगेगा, ठीक है, तो बताना पहले से अच्छा है, नहीं तो क्या होगा कि गर्म नहीं भी लगेगा तो वो कहेगा यार मेरी तो उंगली जला दी तुमने। तो थोड़ा सा वार्म होता है, यूवी लाइट जैसे अगर कभी चोट लग जाती है किसी को तो डॉक्टर्स देते हैं ना यूवी लाइट पीछे से देते हैं, राइट, रेड कलर की लाइट होती है, राइट। सो देयर आर डिफरेंट टाइप्स, डिफरेंट वेवलेंथ ऑफ द लाइट्स। सो इसके अंदर थोड़ा गर्म होता है, लेकिन नॉट दैट मच। सो अब ये फाइनली शेप दे रहे हैं, हाउ शुड योर नेल लुक लाइक? She took off the sticky layer again with a finishing wipe. Slight amount of buffing is required so that the nail is smooth. Before you start up with any art over your gel extension, you have to make sure that the surface is a little rough. Not too rough, as you've seen, for she used an emery board and now she's used a block puffer. So, कोई भी नेल आर्ट करने से पहले थोड़ा सा उसको ऊपर रफ कर लीजिए, पहले तो स्मूथ कर लीजिए, उसके बाद हल्का सा रफनेस कर दीजिए ताकि जो आप नेल आर्ट कर रहे हैं, डिजाइन बना रहे हैं, वो उसके साथ में नेल्स के साथ में रह जाए। Now we're going to be doing 3D flowers with acrylic. Now the liquid she's dipped her brush in is called a monomer and that's the acrylic powder. So ab iske sath mein pehle aapko gel dikhaya, ab wo 3D art bana rahi hain kya bolte hain acrylic se. Acha kuch customers aate hain wo kehte hain aap acrylic mein bahut smell hoti hai, hame nahi karna hai. So that is true, smell jo hoti hai wo basically monomer ki hoti hai, lekin Star Nail company ke paas mein aisa monomer hai jo bilkul odor free hai, कोई ऑर्डर नहीं है उसके अंदर। एंड दैट प्रोडक्ट इज कॉल्ड द एक्रोजेल व्हिच कैन बी क्योर्ड अंडर द यूवी लाइट इटसेल्फ, सो यू डोंट हैव दैट स्टिंक ऑफ द स्मेल। अब ये जो एक्रेलिक से कर रही हैं यही चीज़ वीनियर में भी आ गई है। सो आप एक जेल पॉलिश से 3D बना सकते हैं। एक्रेलिक और 3D में फ़ायदा ये है कि एक्रेलिक का एक बार मोनोमर में आपने डिप किया, डिप करने के बाद में आपने बाहर लिया, तो वो मोनोमर और एक्रेलिक को आप पाउडर को दोबारा यूज़ नहीं कर सकते, उसी टाइम यूज़ करना है। लेकिन वीनियर के 3D बनाने में ये फ़ायदा है कि आप उसको बारंबार यूज़ कर सकते हैं। आपका कुछ माल बच भी गया तो यू कैन ऑलवेज यूज इट ऑन अनदर कस्टमर, किसी दूसरे कस्टमर पे एट अ लेटर टाइम आप उसको यूज कर सकते हैं।
हमारे पास बहुत सारे लोग ऐसे भी आते हैं, कहते हैं साहब आप हमारे को ट्रेनिंग दे दीजिए, तो हम कहते हैं आप ट्रेनिंग कीजिए, और ये ट्रेनिंग जो है 2 दिन की 5 दिन की ट्रेनिंग होती है हमारे पास में, जिसको हम बेसिक ट्रेनिंग बोलते हैं, और एक 10 दिन की होती है जिसमें एडवांस ट्रेनिंग होती है। तो कहते हैं साहब वो फलाना फलाना आदमी तो 2 दिन की ट्रेनिंग फ्री दे रहा है, तो हम कहते हैं आप ज़रूर उनसे कर लीजिए, जब आपके हाथ जल जाएंगे तब आप आएंगे। कारण ये है, आप मुझे बताइए कोई आदमी अगर इतना आसानी से नेल टेक्नीशियन बन जाए 2 दिन में, तो क्या सारी दुनिया नहीं कर सकती है? 2 दिन में पेडिक्योरिस्ट के लिए ट्रेनिंग तो दे सकते हैं, लेकिन 2 दिन के लिए नेल टेक्नीशियन की ट्रेनिंग नहीं दे सकते हैं। बेसिक के बारे में आप जान सकते हैं, राइट, बट ट्रेन होके उसको इम्प्लीमेंट करना, एक ताकि आप एक कस्टमर के ऊपर वो काम कर सकें, इज अ लिटिल बिट मोर डिफिकल्ट। सो इट रिक्वायर्स, इसको टेक्निक की रिक्वायरमेंट होती है, सीखना पड़ता है कि कैसे कर सकते हैं, उसके बाद ही आप कर पाएंगे। सो हमारे पास जो मुंबई में 2 जगहें हैं, एक मुलुन में है और दूसरा पाली हिल के ऊपर है, जहाँ पे हम ट्रेनिंग करते हैं। और 2 दिन की कोई ट्रेनिंग ऐसी होती नहीं है। नॉर्मली अगर आपको वीनियर सीखना हो तो हाँ 2 दिन में आप सीख सकते हैं, लेकिन मान लीजिए आपको पूरी नेल की ट्रेनिंग चाहिए। सो 2 तरीके की ट्रेनिंग है, एक बेसिक और एक एडवांस। बेसिक ट्रेनिंग जो है इज़ फॉर हाउ मच? सो बेसिक ट्रेनिंग जो है वो 10,000 रुपये की है, और उसके अंदर एक किट फ्री आती है। सिमिलरली जो एडवांस ट्रेनिंग है वो कितने की है? इट्स फॉर 30,000, व्हिच यू विल आल्सो गेट अ किट एंड ऑल द प्रोडक्ट्स रिक्वायर्ड टू डू द एक्सटेंशंस, टू लर्न जेल, टू लर्न एक्रोजेल एंड टू लर्न जेल पॉलिश। नाउ इफ यू नोटिस, शी इज फिनिश्ड द फ्लावर विद द एक्रेलिक, इट डजंट रिक्वायर टू बी पुट अंडर द यूवी लैंप बिकॉज एक्रेलिक ड्राइज इन द एयर इटसेल्फ, एंड शी इज डन पुट अ लिटिल स्टोन ओवर देयर टू शो सम ब्लिंग, and we have her doing some nail art with acrylic paints right now. It's very important that when you do nail art, you know the right technique to do it. After that, you can use basic ideas of how to do strokes and dots, and you can create a lot of variations using your imagination. So, आप जितना सोच सकते हैं उतने डिजाइन आप बना सकते हैं। अगर आपको एक बार बेसिक टेक्निक आ गई तो उसके बाद में आप अपना प्रैक्टिस करके नई नई चीज़ें बना सकते हैं, नए डिज़ाइंस बना सकते हैं। ये आपके ऊपर, अपने ऊपर डिपेंडेंट है। जो स्टार नेल सर्टिफिकेशन करता है, मान लीजिए कोई आपका टेक्नीशियन को आप भेजते हैं ट्रेनिंग करने के लिए और वो ट्रेन होता है, तो जो ट्रेनिंग होती है वो इंटरनेशनल करिकुलम के ऊपर होती है। सेट डेटा है, सेट करिकुलम है, सब्जेक्ट्स हैं जो हमें पढ़ाने पड़ते हैं, और उसके बाद में उसका टेस्ट होता है। अगर टेस्ट में वो पास होता है तो उसको एक इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन मिलता है। स्टार नेल सिर्फ अकेली कंपनी है हिंदुस्तान के अंदर जो नेल्स के ऊपर इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन करती है। मास्टर एजुकेटर्स हैं, शिवानी शर्मा जो कंपनी की मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वो एक मास्टर एजुकेटर हैं। सिमिलरली कैरन और हरजीत जो हैं वो एजुकेटर्स हैं मुंबई के लिए। अब ये ऊपर स्वारोस्की लगा रहे हैं, जिसको बहुत लोग डायमोंटीज के नाम से भी जानते हैं। सो आप डायमोंटीज यूज कर सकते हैं, आप स्वारोस्की यूज कर सकते हैं। आप लोग जानते हैं स्वारोस्की क्या होता है? हाँ, स्वारोस्की, इट्स अ क्रिस्टल, राइट। सो जो सीना के जो ग्लिटर्स हैं उसमें स्वारोस्की का पाउडर होता है, राइट। सो इसलिए वो शाइन बहुत करता है, एक आम ग्लिटर से बहुत ज्यादा शाइन करता है वो। अब देखिए हरजीत ने अपना ब्रश साफ किया और साफ करके वाइप कर रहे हैं एक टिश्यू पेपर के साथ में, और अगर ये ऐसे ही करती रहेंगी तो मेरे ख्याल से 10-11 साल तक चलेगा, नहीं तो इनका ब्रश बदलना पड़ेगा। तो कह रही हैं कि 2 साल हो चुके हैं इनको ब्रश यूज करते हुए अभी।
सो अब इनका नेल जो है सिर्फ क्योर हो रहा है, क्योर होने के बाद में दे विल जस्ट वाइप इट ऑफ एंड इट इज़ रेडी एंड शी कैन एंजॉय हर नेल। नेल केयर जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होती है, राइट? नेल्स को ग्रो करने के लिए बहुत लोग पूछते हैं कि साहब ये नेल्स क्रैक हो जाते हैं, येलो हो जाता है, तो नेल येलो क्यों होता है? नेल बेसिकली आप मुझे नहीं मालूम कि आपको मालूम है कि नहीं मालूम, बट आप योर नेल ब्रीथ्स, राइट? योर बॉडी ब्रीथ्स, इट नीड्स एयर, इट नीड्स ऑक्सीजन टू मेक श्योर। हाउ डज इट ब्रीथ इज बिकॉज ऑफ ऑन योर क्यूटिकल्स। सो योर क्यूटिकल मस्ट बी एक्सपोज टू द एटमोसफियर सो दैट दे कैन ब्रीथ। और नॉर्मली येलो क्यों जाता है कि 99% ऑफ द नेल प्रोडक्ट्स आर मेड बाय टॉलुइन, ठीक है? टॉलुइन, हाँ जी, मेड विद टॉलुइन, टॉलुइन या DPP, दो केमिकल्स हैं जो हानिकारक होते हैं, जो एक लेयर बना देते हैं आपके नाखून के ऊपर, ताकि जो आपके और नेल्स के ऊपर और एटमॉस्फेयर के ऊपर वेंटिलेशन ना हो, ब्रीथ ना कर पाए। सो इसकी वजह से नाखून जो होता है कई बार येलो हो जाता है। एनीवेज, अगर हो भी जाए तो हमारे पास एक प्रोडक्ट है जिसको हम बोलते हैं नेल वाइटनिंग पेस्ट, कूचियों से बनता है, जैसे दांत का मंजन होता है पेस्ट होता है, ऐसे ही कूचियों नेल बेड को क्लीन करने के लिए नेल वाइटनिंग पेस्ट है। सो अगर किसी के नाखून येलो हैं या बहुत ज़्यादा क्लीन नहीं है, हमारे स्टॉल पर आइए, हम आपको इमीडिएटली डिफरेंस दिखाएंगे। लास्ट लेयर दैट वी हैव पुट नाउ इज द यूवी जेल सील। दिस इज बेसिकली टू सील इन ऑल द वर्क दैट शी इज डन एंड आल्सो टू गिव इट अ हाई ग्लॉस। सो ये यूवी जेल सील है, ये सारा काम जो किया उसको सील कर देगी और साथ ही साथ में उसके अंदर एक हाई ग्लॉस मिलेगा। सो इट गिव्स यू अ ग्लॉसी लुक। मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये भी है, आप किसी का भी प्रोडक्ट यूज करें, लेकिन प्रोसेस को ध्यान रखिए, अपने कस्टमर को जरूर ध्यान रखिए कि उसके साथ में कैसे आप बर्ताव कर रहे हैं, फ्रॉम अ पॉइंट ऑफ व्यू हाउ यू आर यूजिंग, मतलब प्रोडक्ट को कैसे उसके ऊपर यूज किया जा रहा है, क्योंकि आपका बिजनेस तभी चलेगा जब वो कस्टमर वापस आएगा, राइट? एक बार कस्टमर वापस नहीं आया तो यू लॉस दैट कस्टमर फॉर एवर, और वो एक कस्टमर जाके 10 लोगों को बताता है यार यहाँ मत जाना, मेरे नाखून का सत्यानाश मार दिया। तो प्रोडक्ट आपने सबसे अच्छा यूज किया हो दुनिया का, मोस्ट एक्सपेंसिव यूज किया हो, लेकिन अगर कस्टमर को ठीक तरीके से नहीं ट्रेन टेक्नीशियन के थ्रू नहीं किया हो तो कस्टमर खराब हो जाएगा। ओके, इन अनदर 1 मिनट हर नेल विल बी रेडी विद द आर्ट। वी हैव कवर्ड ऑल काइंड ऑफ थिंग्स दैट आई कुड थिंक अबाउट, द फोमिंग, ओके, द जेल, द ग्लिटर वर्क, acrylic color, acrylic flower, the diamonds, the diamond sticking, the dotting and the UV sealing, okay? All this on one nail, it took 20 minutes. You, whether you do a full hand or you do one nail, it always takes the same amount of time. Reason being, you have to cure it for those minutes in the light, that's mandatory, okay? So just a half a minute and you can see what we have done here. Anybody has any questions, please feel free to ask me. आपने acrylic में क्या use किया, क्या mix किया वो flower बनाने के लिए? Okay, I mix the acrylic powder with the monomer to make the flower. Okay. Any other questions? मैं आपको ये जानकारी देना चाहूँगा, हम हर क्वार्टर, मतलब 3 महीने से 6 महीने के बीच में जैकलिन यंग को हिंदुस्तान में लेके आते हैं, हमें बुक करना पड़ता है उसका टाइम 1 दिन या 2 दिन के लिए, उस प्रोसेस को हम नेलनार कहते हैं। और नेलनार के अंदर हम प्री बुकिंग करते हैं, सिर्फ डिफाइंड सीट्स होती हैं, हम नॉर्मली 50 से ज़्यादा कस्टमर्स नहीं लेते हैं। कारण ये है कि हम चाहते हैं कि जिन 50 कस्टमर्स को या स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाए, उनके पास एजुकेशन ठीक जाए, ताकि उनको वापस आने की ज़रूरत ना पड़े, एंड दे कैन ओपन दे सैलॉन। सो अंटिल नाउ वी हैव डन 2 नेल आर्ट्स, एक हमने दिल्ली में किया था और दूसरा हमने मुंबई में किया था। सो आगे फ्यूचर में भी हम करेंगे, और आप लोगों में से जो भी इंटरेस्टेड हो अगर फ्यूचर में पार्टिसिपेट करने के लिए, प्लीज़ हमारे स्टॉल के ऊपर आइए, और कृपा करके हमारी विजिटर बुक में ज़रूर लिखिए, ताकि हम आपको वापस कॉन्टैक्ट कर सकें। इट्स नॉट ओनली, हम आपको ये बताते हैं वहाँ पर कि आप नेल्स स्कल्प्ट कैसे करें, काम कैसे करें, बल्कि ये भी बताते हैं कि आप अपने सैलून में एग्जिस्टिंग बिजनेस से
ज़्यादा पैसा कैसे कमा सकते हैं, राइट। एक बहुत मज़े की बात थी, एक छोटा सा उदाहरण देना चाहूँगा मैं। हमने जैकलीन से पूछा कि आप हर बार ये बोलते हो कि आप एग्जिस्टिंग क्लाइंट से ऐसे कर लेंगे, तो उसके उसने मेरे को ये बात बोली कि भाई मेरे पास में तकरीबन 95 देशों का एक्सपीरियंस है, मैं जगह जगह जाती हूँ और देखती हूँ कस्टमर्स क्या कर रहे थे। तो एक इंटरेस्टिंग स्टोरी बताई उन्होंने, चाइना के अंदर उन्होंने जब वो मैनीक्योर करते हैं तो उन्होंने इतने से हाथ का एक पैसा डाला, यहाँ तक करने का दूसरा एक पैसा डाला और यहाँ तक करने का एक पैसा और डाला। तो एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया उसने, जिससे आप हम लोग एक अच्छी सर्विस तो देते ही देते हैं, लेकिन एक अलग तरीके से पैसा कमाने का तरीका भी बताते हैं।